अब कई लोग कहते हैं कि जब भगवान को पता ये गलत कर्म कर रहा है तो भगवान रोकते क्यों नहीं? रोकना चाहिए ना। अच्छा, आप सब अपने स्कूल में पढ़े होंगे, तो स्कूल में एग्ज़ाम होता है। एग्ज़ाम हॉल में टीचर एक या दो टीचर पूरा घूमते रहते हैं, देखते रहते, चीटिंग तो नहीं की। अब कोई बच्चा अगर प्रश्न का गलत उत्तर लिख रहा है तो टीचर ना तो उस समय उसको रोकता है, और अगर सही लिख देता है तो शाबाशी भी नहीं देता, चुप रहता है कि कर, अच्छा लिखना बुरा लिखना तू लिख। चलते हुए एग्जाम में टीचर बीच में नहीं बोलता है। भगवान भी बस बैठे बैठे देख रहे हैं कि कर बेटा, तू देखता हूं, अभी जो तुझे करना है कर, अच्छा कर बुरा कर। फिर जब बारी आएगी नंबर देने की, तब फिर भगवान अपना पेन लेकर के चेकिंग